लीजिए आप, देखिए और बिल और ले लो, और यहाँ से और ले लो और माफ कीजिए। बच्चों ने ज्वाइन भी कर लिया मैडम, तीन बच्चों ने। मैं आता हूँ समझे ना। So kids, we meet again here, and we'll be dealing with the physics topic now. And a little bit of physics in that chapter will be is human eye, the character world. That's number 11. Blue cup, less wavelength,
ब्लू को स्कैटर करने वाले स्मॉल पार्टिकल्स, रेड को स्कैटर करने वाले बिग पार्टिकल्स। लेकिन अगर पार्टिकल्स बहुत ज्यादा बड़े हो, इफ दे आर वेरी बिग इन साइज, देन द लाइट अपीयर्स टू अस एज व्हाइट। स्टैंडर्ड रूल ध्यान रखिए। अब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कवर करेंगे जिंडल इफेक्ट। टू कवर दैट वी आर सपोज टू टेक सर्टेन एग्जांपल्स। जिंडल इफेक्ट इज योर एक्टिविटी 11.3। They are taking sodium thiosulfate समझ रहे हैं।
और हर एक के पीछे ये टोरॉइडल वाला अगर तुम्हें समझ आ गया तो ये पेपर पे एक्सप्लेन डिपेंडिंग ऑन दिस टोरॉइडल एज वेल एज ऑन द बेसिस ऑफ दिस स्मॉल फंक्शन. So what exactly is happening when the light is passing from one end? और हम अगर इसे यहाँ से देख रहे हैं इसके बीच में पार्टिकल्स हैं छोटे छोटे देख रहे हैं थोड़ी देर के बाद में क्या होता है सोडियम हाइड्रो सल्फेट जो है सल्फर के पार्टिकल्स अलग होना शुरू हो जाते हैं. अब उन सल्फर के पार्टिकल्स से जब ये टकराते हैं लाइट में तो स्कैटर कौन सा होगा छोटे पार्टिकल्स किसको स्कैटर करेंगे ब्लू लाइट. तो हमें यहाँ से कौन सा वाला कलर दिखाई देगा साइड में से ब्लू छोटे पार्टिकल स्कैटर नहीं कर पाएंगे और जो एंड में स्क्रीन पे हमें मिल रहा है उसका कलर कैसा हो जाएगा धीरे धीरे ऑरेंज क्रिम्सन रेड हो जाएगा लार्जर वेवलेंथ और क्योंकि ब्लू यहाँ स्कैटर हो रहा है तो हमें यहाँ ब्लू दिखाई देगा ये If you have drawn this, please mention in the comment box. Please mention in the comment box if you have drawn this so that I can take up the next topic. Likh dijiye beta comment box mein jab draw kar lena.
There are lenses which have taken, and there is glass at the end of it. We have taken up a mirror to which the red color will reach. If you have understood this concept, on the basis of this, we'll be dealing with the next concepts. That means why the sky appears blue, and of course, the end of it, that why it happens so that sun at the sunset and sunrise appears red. But okay, good. I could get one reply that one child has drawn. So if others have also drawn, they can please mention so that I can rub it off and start. Yeah. So the heading next one is, why is the color of the sky blue? We know very well that in the sky there are small particles. अगर पार्टिकल का साइज छोटा है तो पार्टिकल कौन सी वाली लाइट को स्कैटर करेगा? ब्लू. तो स्कैटरिंग ब्लू की ही पूरे में हो रही है. Therefore, the sky appears blue to us. फिर से ब्लू कलर की वेवलेंथ जो है वो कम है एंड द लेसर वेवलेंथ इज बीइंग फेवर्ड बाय द पार्टिकल्स व्हिच आर ऑफ स्मॉल साइज. सो स्मॉल साइज पार्टिकल्स आर स्कैटरिंग. The particles are scattering those wavelengths which are of less amount. They have less wavelength. Those particles are scattering that lesser wavelength, and that means it is scattering between blue and indigo, more towards like blue and indigo. Therefore, the sky appears to us as blue. We will be writing the answer to this. You have drawn this. I am rubbing off and writing the answer to this question. The question is, why is the color of the clear sky blue? Thank you.
Basically, I'm reading the answer again. The molecules of air and fine particles in the atmosphere. Atmosphere. Have size smaller than the wavelength of visible light. These are more effective in scattering light of shorter wavelength at blue end than light of a longer wavelength at red end. When sunlight passes through the atmosphere, the fine particles in air scatter the blue color
right? And this captured blue light enters our eye. Therefore, we see it as blue. In short, जो scattered light करी उसने छोटे particles ने blue color की, जैसे हमने अभी collider solution लिया था ना बेटा, तो हमें वो जार के इस साइड से कैसा दिख रहा था, ब्लू दिख रहा था, लेकिन स्क्रीन पे कैसा कलर जा रहा था उसका, रेड। क्यों क्यों? क्योंकि स्क्रीन दूर है और वो बिना स्कैटरिंग वाली लाइट सीधे सीधे जा रही है और जो स्कैटर होकर फैल रही है वो हमें साइड में से दिख रही थी। तो यहाँ पर वो फंडा लगता है बेटा, वी आर सपोज टू बी क्लियर अबाउट इट दैट व्हेन द स्कैटरिंग टेक्स प्लेस, तो क्योंकि इन पार्टिकल का साइज इतना छोटा है, even lower than the wavelength of the visible light, तो क्या करेगा ये, सिर्फ shorter wavelength को ही scatter कर पाएगा, and that is towards the blue end। ये अगर आपने note कर लिया हो तो उसके बाद डालिए उसमें, note करिए इस answer को, and then I'll be giving you the next answer। Color of the sun at sunrise and sunset। नोट करने के बाद ये प्लीज इसमें कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, नोट करिए आंसर फटाफट और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जब आप लिख लें, so that I can give you the answer to the next question and explain it as well। हाँ, 1-2 kids have written, बाकी बच्चे प्लीज बता दें। ये समझ में आया बेटा ये कंसेप्ट जो भी समझाया, ये समझ में आ गया बच्चे, why the sky appears blue, ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। If the concept is clear, please write down yes. Or else I'll explain you again. अगर ये जो समझाया है और इसका आंसर लिखवाया है, ये समझ में अगर आ गया बेटा, तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। And if you will write no, I will explain again. I'm waiting for a response, kids. Okay, good. So let's move on to the next question. That is, they're asking us, क्यों ऐसा होता है कि वही सन दिन के टाइम हमें व्हाइट दिख रहा है, सुबह और शाम को लाल दिख रहा है। अगेन द स्कैटरिंग, और बेटा इस बार स्कैटरिंग में हमने जो पिंडल इफेक्ट का वो वाला कांसेप्ट कवर किया था, जब लाइट रेज निकल के सामने जा रही स्क्रीन पे ऑरेंज रेडिश से होता हुआ फाइनली वो कंप्लीट रेड हो जाता है। हियर ऑल्सो इज द सेम फंडा, वही फंडामेंटल प्रिंसिपल वही रहेगा, छोटे मॉलिक्यूल्स छोटी वेवलेंथ स्कैटरिंग ज्यादा, बड़े मॉलिक्यूल्स बड़ी किस्म की स्कैटरिंग करते हैं। अब इसमें ये क्वेश्चन भी बनता है दैट व्हाई दीज लाइट्स जो होती है, जो डेंजर पे जो लाइट लगाई जाती है वो रेड कलर की होती है, ऐसा क्यों? ये और इस सनराइज का फिनोमेना इज लाइक ऑलमोस्ट सेम, क्यों समझो इस चीज को, पार्टिकल छोटे छोटी वेवलेंथ को स्कैटर कर रहे हैं, ये हमें समझ में आ रहा है। होराइजन के साथ में, दैट मींस वंस यू आर स्टैंडिंग एंड यू आर वॉचिंग द सन, तो हमें और उस डिस्टेंस में, होराइजन में काफी ज्यादा लॉन्ग गैप है, नंबर वन डिस्टेंस ज्यादा है, दूसरा नियर टू द होराइजन अर्थ के बिल्कुल पास में जहां से आपको सूरज दिख रहा है वहां पर बहुत ही थिक लेयर है एटमॉस्फेयर की। अब इन दो कारणों से क्या हो रहा है, देयर इज मोर एंड मोर रेड लाइट रीचिंग टू योर आई, सारी की सारी जितनी भी छोटी लाइट की वेवलेंथ थी वो सारी स्कैटर करके भागी गई है
इतनी स्कैटरिंग हुई है, इतनी स्कैटरिंग हुई है कि ब्लू और छोटी वेवलेट्स में पूरी लाइट आउट ऑफ क्वेश्चन है। अब सारी अगर स्कैटरिंग हो चुकी है तो बचा क्या? रेड लाइट इज सिर्फ, तो रेड लाइट इज रीचिंग टू आवर आईज। आई अगेन आई एम रिपीटिंग, दिस इज व्हाट हैपेंस इन केस ऑफ रेड लाइट्स, डेंजर के लिए जो लगाए जाते हैं। जो हमें ट्रैफिक लाइट्स में रेड ए इंडिकेटर था रुकने के लिए, वो रेड कलर क्यों दिया? ये सनराइज और सनसेट पे सन रेड क्यों दिख रहा है? रीजन इज देयर। सनराइज और सनसेट के टाइम कितने टाइम आप लिखेंगे दैट इट इज नियर टू द होराइजन। आई एम गोइंग टू गिव यू द आंसर ऑन द बोर्ड इन अ शॉर्ट वाइल। कि जब वो होराइजन के पास में है वहां पर एटमॉस्फेयर की लेयर बहुत थिक है, नंबर 1। दैट मींस इट इज थिक इनफ टू स्कैटर होल ऑफ द ब्लू लाइट, पूरा छाट छूट के भगा देगा सारी छोटा वेवलेट। तो होगा क्या? सीधी आने वाली लाइट कौन सी बेटा? स्क्रीन पे कौन सी लाइट पहुंच रही थी? रेड। तो हमारी आंखों तक ब्लू तक कौन सी लाइट पहुंचेगी? रेड। वो स्कैटर नहीं हो पाई है क्योंकि उसको स्कैटर करने के लिए बड़े पार्टिकल्स हैं ही नहीं। सेम हैपेंस इन केस ऑफ सिग्नल्स। क्यों वो रेड रखा गया? क्योंकि बाकी लाइट छोटे पार्टिकल से फॉग है, छोटे पार्टिकल है उसका पूरा धुंध छा रही है, हमें लाल रंग की तरफ दिख रहा है, तो उसमें हो क्या रहा है? सारी बाकी चीज जो है वो लाइट स्कैटर कर दी गई है उन पार्टिकल से द्वारा। इतनी ज्यादा छतरा नहीं है, बिखरा नहीं है कि हमारी आंखों तक सिर्फ और सिर्फ रेड लाइट आ रही है, बिकॉज इट इज नॉट गोइंग टू स्कैटर। सो दिस इज द रीजन। अब ऐसा क्यों दिन के टाइम में व्हाइट क्यों? एग्जैक्टली सन इज एट आवर हेड, डिस्टेंस कम है, कोई चांस ही नहीं बन रहा वहां पर ज्यादा स्कैटरिंग। सो व्हाइट लाइट अपीयर्स टू अस एज व्हाइट लाइट। वी आर राइटिंग द आंसर टू दीज क्वेश्चंस नाउ, लेट्स मेक इट फास्ट बिकॉज़ वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। लेट्स डू द हेड्स, बोथ द आंसर्स आर गिवन ऑन द सेम टाइम ऑन द बोर्ड, सो प्लीज राइट दैट फास्ट। Thank you.
बेटा बाय द टाइम आप उसको लिख रहे हैं, जल्दी लिखिए, मैं आपको समझा भी जाती हूँ। सन रेड क्यों दिख रहा है सनराइज और सनसेट पे? विद इन 1 मिनट ऑफ टाइम आई विल एक्सप्लेन यू। बिकॉज मोस्टली जो लाइट है, एक तो एटमोस्फेयर ठीक है, डिस्टेंस ज्यादा है, जरूर ध्यान रखिएगा दोनों कंडीशन। और एक बात ध्यान रखिए, ब्लू लाइट गेट्स स्कैटर्ड मैक्सिमम नियर टू द होराइजन इटसेल्फ, सो रेड लाइट रीचेस टू आईज। नेक्स्ट पूछा, व्हाई द सन अपीयर्स व्हाइट ड्यूरिंग नून एग्जैक्टली एट 12? बिकॉज द डिस्टेंस इज शॉर्ट एंड ऑफ कोर्स द लाइट टू गेट स्कैटर्ड इन द डिस्टेंस विल बी वेरी वेरी स्मॉल, सो देयर इज ऑलमोस्ट मिनिमल और नो स्कैटरिंग एट ऑल, सो देयरफॉर इट अपीयर्स व्हाइट टू अस। लेट मी सेंड दीज आंसर्स ऑन व्हाट्सएप ऑल्सो। That completes this chapter, kids. And this will be, of course, your science teacher signing off for the day. Please make sure that you are writing down these answers properly in your notebooks, and which will be checked and evaluated in due course of time, and you will be given weightage for that. And before I end up, again one of you, please inform your friends and please be regular in your classes. Thank you. So, thank you for signing up for the day.